दोस्तों नमस्कार, आरएनपी हेल्थ टिप्स में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों ठंड के मौसम में सर्दी होना, खांसी होना, नाक को जाम होना, गले का बैठ जाना, यह आम बात है। तो दोस्तों मैं आज इसके लिए एक सरल सा उपाय लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, वह उपाय है चाय। चाय तो दोस्तों आप सब लोग घर में पीते ही हैं। तो दोस्तों इस तरह की तमाम बीमारियां सिर्फ एक कप चाय से दूर हो जाएगी। और वह चाय मैं आपको बनाने का विधि बता देता हूं और उसमें क्या क्या मटेरियल रहेगा वह आप वीडियो में भी देख सकते हैं और मैं बता भी देता हूं। चाय बनाने के लिए आपको अगर गुड़ है तो अच्छी बात है, गुड़ नहीं है तो शक्कर है। दोस्तों जो सामग्री है इस प्रकार है, जिसमें शक्कर रहेगा, चाय पत्ती तो रहेगा ही रहेगा, काली मिर्च रहेगा, इलायची रहेगा, लौंग रहेगा और तुलसी जी के पत्ते रहेंगे और साथ में नींबू भी रखना है। इसके बाद दोस्तों आपको जितने कप चाय बनाने हैं उतने कप पानी ले लें, उसमें शक्कर पहले डाल दें, उसके बाद काली मिर्च, इलायची, लौंग और तुलसी जी के पत्ते, जितने भी सामग्री मैंने बताया वह सब उसमें धीरे धीरे करके डाल दें और चाय पत्ती लास्ट में डालें। यह सब डालने के बाद उस चाय को आपको पकाना है। दोस्तों चाय को जब तक पकने दें वह आपको लगे कि आधा हो गया है, यानी जितनी भी क्वांटिटी आपने डाले थे उस चाय की क्वांटिटी आधी हो गई हो, तब भी अपना स्टोव बंद करें। क्योंकि चाय जब तक पूरी तरह से नहीं पकता है तब तक आपको उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। या फिर आप देखेंगे कि आपने जो तुलसी जी के पत्ते डाले थे वह काला पड़ने लगा, तो फिर आप समझ जाइए कि आपका चाय रेडी हो चुका है। और फिर आप इस चाय को छान लें। छानने के बाद उसमें नींबू ज़रूर मिलाएं। दोस्तों अब इस चाय के फ़ायदे बताता हूँ आपको। इस चाय को पीने से आपकी सर्दी खांसी ठीक तो होगा ही होगा। अगर आपके पेट में भी कोई प्रॉब्लम हो रहा है, यानी एसिडिटी हो रही है, भूख नहीं लग रहा है, तो वह भी प्रॉब्लम इससे सॉल्व होगा। दोस्तों अगर आपकी सर्दी और खांसी ज़्यादा हो रहा है तो आप यह चाय दिन में कम से कम 2 से 3 बार ज़रूर पिएं। जब आप यह चाय पीते हैं तो आप देखेंगे कि इसका परिणाम यानी इसका जो रिजल्ट है कितना फास्ट आपके शरीर पर होगा और आपको डॉक्टर के पास भी नहीं जाना पड़ेगा। दोस्तों यह चैनल हेल्थ से संबंधित चैनल है और हम कोशिश करते हैं कि आपके लिए अच्छे से अच्छे टिप्स लेकर आऊं जो आप आसानी से अपने घर पर कर सकें और आप स्वस्थ रहें। और एक बात ध्यान रखें कि आप स्वस्थ रहेंगे तो आपका पूरा परिवार स्वस्थ रहेगा। यह बात मैं हर वीडियो में बताता हूं, इसलिए हो सके तो छोटे से छोटे टिप्स घर पर ही अपनाएं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट जरूर करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। और हो सके तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं चाय पीने के बाद। यह पूरा आजमाया गया हुआ टिप्स है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।